सातू बाणा घर भैरू बीरे बि सातू बाण घर भैरू बिर हींदो तोया पाई हींद रे सातू रे बाण हे सातू बाणा काल बिर हींदो हींद साला जी नण दुली चाली खीरिया पाई हींद जी ਅਰੇ ਅੰਦਰਗੜ੍ਹ ਮਹਾਰਾਣਿਆ ਇਹ ਸਾਤੂ ਵਾਜੇ ਰਾਣਿਆ ਅੰਦਰਗੜ੍ਹ ਕੀ ਮਹਾਰਾਣਿਆ ਇਹ ਸਾਤੂ ਬਾਜੇ ਰਾਣਿਆ ਅਰੇ ਬਾਹੰਦੜਿਆ ਕਾ ਪਾ ਲੈਣਾ ਜੁ ਲਾਵਣ ਵਾਹਲੇ ਰ ਸਾਤੂ ਬਾਣਾ ਕਾ ਅਰੇ ਸਾਤੂ ਬਾਣਾ ਕਾ ਰੇ ਬੀਰੇ ਹੀਂਦੋ ਹੀਂਦਾਂ ਲਾ ਸਾਤੂ ਰੇ ਬਾਣਾ ਕਾ ਬੀਰੇ ਹੀਂਦੋ ਹੀਂਦਾਂ ਲਾ अरे कल खे अव थे बांजड़ी कल खे अवांजड़ी अरे केल खे बालूड़ी माए ईंदो हींदा रे सातुर बाणा कीर हींदो हींदा अरे गां साड़े मंदर भवानी गावल साड़ियां मंदरु भवानी अरे जगदंबां चांवण डे राणी जगदंबां चांवर राण अरे सातुर बाण को हसथां न गॾकीअ मारी माए ही दो ही दान अरे नौ लख मारे रुली रे ब जेड़ी नौ लख आवे झंके रुली रे बां जेड़ी अरे वे दस लखे भालू ॾारी माईंदो अरे जाल खेड़े भैरू पर जा पर जा रे परे ॼा पते जाल खेड़े भैरू परर जा पती अरे लीर आसे अ थारी आयो लीर आश थारी आयो अरे मारा सिर पर दर देह ते ईंदो ईंदा रे साथू बाणा काबीर हींदो हींदा गोपाल प्रजापतांव लसाड़िया जिला जेपुर तहील भाॻी अरे नीति देव चरणा में ढो कि ही दो ही दे ला सातुरा काबीर ही दो ही दाला देखे मेरे जाल खेड़ा के भैरू प्रजापत का चैनल भी है गोपाल लसाड़िया का भी चैनल है आप दोनों ही चैनल को देखना ना भूले वीडियो को लाइक करना सब्सक्राइब करना घंटे का बटन दबाना ना भूले मेरे भाईओ बार बार मैं आप ही की आशा करता हूँ और भहरू राम प्रजापत भी आप ही आशा कर रहा है इस पर ज़रा ध्यान दे के देखना मेरे भाई धन्यवाद मेरे हाथ जोड़ यही के यही प्रार्थना आपको निवेदन है कि मैं भी अनपढ़ आदमी हूँ ज़रा ध्यान रखना आपकी आशा सदा मैं करता ही रहूँगा और आपका आशीर्वाद मेरे को मिलता ही रहेगा